ओके दोस्तों, तो आज की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास Vivo Y19e या फिर से Y19s स्मार्टफोन है और उसमें कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रहा है या फिर से आवाज़ नहीं आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए और सेकेंड नंबर पर मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिस भी सिम कार्ड पर यहाँ पे आवाज़ न जाने या आवाज़ ना आने की प्रॉब्लम है उसे सेलेक्ट करिए। जैसे कि मेरे फ़ोन में सिम 1 पर, तो इस पर क्लिक करिए। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क करके भी ये ऑप्शन आ सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। और दोस्तों यहाँ पर ऑटो सेलेक्ट ऑन मिलेगा, तो इससे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, 10 से 15 सेकेंड के लिए ये सर्चिंग ले सकता है। उसके बाद ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे ये सेलेक्ट हो जाएगा। वहीं पे आपने जो ऑटो सेलेक्ट को ऑफ किया है तो उसे ऑन करिए। ऑन करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, तो आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों कॉल लगाने पर आवाज़ जाने लगेगी, साथ ही साथ आवाज़ आने भी लगेगी।